If a person observes dietetic rectitude, then he doesn't need any medicine for the well-being. And if a person doesn't observe dietetic rectitude, then no medicine in the world can do any good for him. The meaning is, whatever, whether you are healthy, whether you are sick, to keep your body in fit position, whether you are following naturopathy, allopathy, homeopathy, but these pathies will not do any good for your body until and unless you do manage with the dietary modifications also. In our ancient texts also, it has been mentioned, yuktahar viharasse yukta cheshtasse karmasu yukta swapna bodhasse yogo bhavati dukha. Arthat, those who observe moderation and discipline in their diet, in their eating, in their relaxation, recreation, in their work, and in their sleep, they are bestowed with the holistic health, that is physical, mental, and spiritual health. So, in order to be हेल्दी प्रकृति के कुछ नियम कुछ सिद्धांत जो बहुत ही सरल है और उन्हें अपनाकर हम अपने सेहत का अपनी तंदुरुस्ती का बिना दवाइयों के बिना किसी बाहरी साधन के हम स्वस्थ रह सकते हैं. अच्छा, बिफोर आई एम्बार्क अपॉन द गाइडलाइंस फॉर द हेल्दी ईटिंग एंड ऑल, तो a term called homeostasis. I would like to share few thoughts on this. Homeostasis is dynamic equilibrium. It is our body's ability to maintain balance, stability between the various physiological activities which are going on continuously, interconnected, and as a result of all these activities, various changes are constantly changing place, but under no circumstances homeostasis, this body's ability, maintains the efficiency of the gross cellular physiology at all the times. And with this, now with the for example, to give you an example of homeostasis, like in summers when there's a lot of heat and the body temperature, then the body sweats. Because of the sweating, the temperature goes down and we feel cooler, because our body homeostasis keeps the temperature 98.6 under all situation. It tries to maintain that stability and equilibrium.
During winter, what happens? When we are feeling cold, the normal temperature goes down. Now, the homeostasis, the body's system comes into action and we shiver. That is body's effort to restore that temperature, the normal body temperature, and so on and so forth. Now, the one thing I would like to discuss is these diabetes, BP, all these cholesterol problem, various so-called diseases are actually not diseases. Say, when the brain sends a signal for us to eat, we feel hunger. As we look at the apple, for example, the brain sends another signal. When we pick up, weigh the apple and smell it, the third signal is sent by the brain to the body. This is the mind telling the body to get warmed up, be prepared for the food which is gonna come inside. Now what happens is, this is in the case of normal person. As soon as our food is assimilated and it comes in the liver, in the bloodstream, intestine, the insulin, which has the pancreas factory, which has been initiated by the brain, it has already started insulin secretion. The insulin now takes that glucose, which is as a result of the processing of the food, to each and every cell, because insulin is the key to the lock of each cell. This insulin carries the glucose to each and every cell, and this is how the blood sugar level is maintained. Now, what happens in the case of a diabetic person? The brain sends the signal to eat, but when the person sees the food, the brain doesn't send any signal. When the person picks up the food, even then the brain doesn't register. When the person puts the food in the mouth, then when the food goes inside, this is when the brain sends the signal to the pancreas factory to release insulin. So this is now, by then the sugar from the food has already been released into the bloodstream and it is circulating in the blood, but the insulin hasn't come because of the delayed reaction. And so this thing we can see, and by at that time, if somebody measures the blood sugar from the glucometer, they will see, oh, this is, my blood sugar is high. But the fact of the matter is, it is a delayed secretion by the insulin. Now, to give you an example to understand this in a better way, let's say if the house catches fire, there's fire in the house. Initially, the fire is less, that can be controlled by less water. But gradually, as the fire flares up and the fire brigade is not arriving, it is delayed arrival, then what happens? The fire has flared up to such an extent that 2-3 vans, the water from the fire brigade, even they are not able to manage that fire. Similarly, when the sugar has been already released in the bloodstream, but the pancreas have secreted insulin a bit late. So though the person who is a normal person and the diabetic person, the person is same, the insulin secretion is same, rather the insulin secretion is more, but because of the delayed reaction, the bloodstream has higher amount of glucose, which takes time to metabolize. Now, the question is, why does it happen? Why this is delayed secretion of pancreas? Why does it happen? And
to understand this, we need to understand there are so many factors which are responsible. See, if there is a change of season, if you're suffering from some flu, cough, cold, uneasiness, fatigue, stress, so, or any other condition out of the ordinary, it can lead to the delayed secretion of the insulin. And in that, for example, we catch flu. Normally, the person who is having fever and the person who is not a diabetic person, he or she will not check the blood sugar. And that person, if he goes to the hospital, say Max, Apollo, the very first thing they do is they measure the blood sugar and, oh, it's higher. And they say, you are a diabetic, and they put you on medicine. But you need to understand, it is body's normal action towards the unseen conditions of the body, like the fever, the cough, cold, and various other factors. In fever, the body tends to raise the blood sugar level. So we need to understand that and give some body a time to adapt to the change which the body is going through, which the homeostasis is at work. Similarly, is BP is not a disease. When we go to the doctor, a normal person has never suffered from any BP. He goes to the doctor. The bigger the doctor, the higher his BP goes. The bigger the hospital, the higher his BP shoots up. And now the doctor measures and finds, oh, your BP is high. And this is called white collar syndrome. 70 to 80% of the people taking BP medicine are, the researchers have proved, they don't have that condition. The minute they leave the doctor's office, their pressure comes down to normal. So we got to understand this. Okay, we need not immediately jump and go for the medicines, because this is body's way of adapting to the situation. Now let's move on to the rules, the guidelines, जो प्रकृति के सिद्धांत जिनके बारे में आज बात करनी है. उससे पहले एक बात और, जो मैंने अभी बीपी की बात करी थी, उस बात को और अच्छे से समझाने के लिए आप देखिए कि आप कार ड्राइव करते हैं तो सदा ही क्या एक गियर पे चलाते हैं? अगर हम एक गियर पे ही गाड़ी चलाने लगेंगे तो एक्सीडेंट हो जाएगा. डिपेंडिंग ऑन द रोड कंडीशन, डिपेंडिंग ऑन द ट्रैफिक, वी नीड टू चेंज द गियर. सिमिलरली these parameters, the blood sugar level or blood pressure, these, the body is adapting to various changes. So we need not panic. Now coming to the basic guidelines which we need. Now first of all, I will talk about the things which we need to avoid in our day-to-day life to be healthy. The very first thing I'm going to talk about, because in modern world, the definition of food has changed. Everything is coming from the factory rather than homemade. So the very first thing you need to do is avoid the packed food. Packed food can be the biscuits, the rusk, the namkeen, the Maggi, burgers, pizzas, colas, tan, and whatever is coming in the packet, let it remain in the packet, because it is no good. It is full of hidden sugars and salts, and there are various harmful chemicals. Let me tell you an example. Let me share a story rather. There were two brothers, the Japanese brother. They were running a restaurant in Japan, but the business was not coming. The people were not coming to their restaurant. Then they thought of an idea. Let's mix monosodium glutamate in the food. And with the smell and the fragrance and the taste, they started attracting the customers. And you know, the packaged goods, whatever food which is coming from the factory, that is laden with the harmful toxic chemical dioxin. And this chemical, it hampers the brain's activity.
लाइक वेन एवर वी आर लाइक द ब्रेन सेंड्स द सिग्नल टू अस विद द सिक्रीशन ऑफ अ हार्मोन विद दैट वी फील हंग्री एंड वी लुक फॉर फूड एंड वेन वी आर फुल द ब्रेन गेट्स द सिग्नल द ब्रेन गिव्स अस द सिग्नल टू स्टॉप ईटिंग सो दैट इज हाउ अवर बॉडी एंड माइंड वर्क्स एंड आवर दिस सिस्टम इज कंट्रोल्ड बट इन द पैकेज गुड्स द टॉक्सिक केमिकल्स दे डायरेक्टली अटैक द ब्रेन्स कैपेबिलिटी ऑफ सिक्रीटिंग दिस हार्मोन द केमिकल विद द पैकेज इन दीज पैकेज गुड्स दे हैम्पर द प्रोडक्शन ऑफ द हार्मोन विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर टेलिंग अस टू स्टॉप दैट हार्मोन प्रोडक्शन इज स्टॉप्ड एंड द हार्मोन विच टेल्स अस टू ईट दैट इज ओवर प्रोड्यूस्ड सो वी आर नेवर फुल एड में भी आता है नो वन कैन ईट जस्ट वन सो वी आर सो एडिक्टिव टू द जंक द चिप्स एंड हैव यू सीन अ चाइल्ड थ्रोइंग अ टेंट्रम फॉर फ्रूट और फॉर चपाती नो ही विल थ्रो अ टेंट्रम फॉर आइसक्रीम फॉर बर्गर फॉर पिज्जा बिकॉज दे हैव बिकम एडिक्टिव टू दैट केमिकल विच गोज एंड डिस्ट्रॉयज देयर brain receptors and they even when we are crossing a place the Pizza Hut or any other the McDonald's there is a particular kind of smell which is addictive and which makes us feel hungry so the very first thing we need to do is simply no to the packed goods and the second number comes the refined product means the products which are going through a lot of chemical procedures to make them attractive. For example, sugar, white sugar. How do we get the white sugar? The sugarcane juice is heated and then it becomes good and it is solidified. That is natural sugar. Till then the process is good and that is good, shakkar is good for our system. But to make it more attractive, to make it more white, that is mixed with the bones of the jise kehte hain old animals ki jo bones hai unse usko chemically treat kiya jata hai to make it look whiter and shinier. So it is very very harmful. Similarly, the wheat jo hum bazaar se packets mein aata lete hain, what the company does is the company is always looking for their profit. They don't care about the people's health. So the brand they sell as a wheat brand and earn money and profit. The endosperm of the wheat is sold as the costly wheat germ oil and the rest is that grinded and made into powder and that is what we take to our home and make chapatis with. So we need to stop that. We need to get the atta, whatever is mota atta, chakki ka atta, or jisme lot of bran ho, because the bran acts as jhadu for the intestine for the cleansing. Then the third product, the third thing which we need to avoid is the animal products. Animal products, we have a lot of points in the last lecture, so I need not go through all those points. It is simply not ethically for physical health or mental health or spiritual health or global health. This is a strictly no-no. And those who want to, because the non-veg that we eat, it stays in our system 48 hours because it needs to ferment. Then wo galega, sadega, tab jaake uska nishkasan hoga. So it produces lot of toxins, lot of poisonous gases, and it is not at all good for our system. Now moving on to the dairy products, the milk products. Human species is the only species which who drinks the other species milk. Koi bhi janwar aap dekh lijiye, koi bhi janwar dusre janwar ka doodh nahi peeta. Keval manushya hi hai jo. To research ab new science of nutrition ye kehti hai कि एक ह्यूमन को तब तक ही जरूरत है दूध की जब तक वो माँ का दूध पीता है.
माँ के दूध में जो प्रोटीन की मात्रा है 0.2% ऑफ द प्रोटीन विच इज वेरी गुड फॉर द ग्रोथ ऑफ द चाइल्ड ह्यूमन चाइल्ड और वो पर्याप्त मात्रा है उसमें सब कुछ. द चाइल्ड डजंट नीड टू गो फॉर अदर स्पीशीज मिल्क बिकॉज अगर हम काउ मिल्क लेते हैं तो दैट इज वेयर वी विल फाइंड द ग्रोथ हार्मोन इन द काउज मिल्क इज 6 times एंड द प्रोटीन इज टू मच. वाई? बिकॉज ऑल दैट ग्रोथ हार्मोन एंड प्रोटीन इज वो उसके गाय के बछड़े के लिए है जिसे 6 महीने में पल बढ़कर कई टन का बन जाना है. वो ह्यूमन बॉडी के लिए, ह्यूमन बेबीज के लिए नहीं है. एक तो ये बात. दूसरी बात, आप कहेंगे अरे हम दूध नहीं पिएंगे तो हमारी हड्डियों का क्या होगा. अब आप ये बताइए, दुनिया के जितने भी जानवर जो सबसे ज्यादा स्ट्रांग है, हाथी, घोड़ा, वो कभी दूध नहीं पीते, उनकी हड्डियां कैसे मजबूत है? क्योंकि वो प्राकृतिक भोजन करते हैं. सिमिलरली ऐसा भी पाया गया, जिन देशों में दूध की कंजम्पशन ज्यादा थी वहां पर ऑस्टियोपोरोसिस, ऑस्टियोआर्थराइटिस के केसेस ज्यादा थे. क्योंकि हमारा जो शरीर का पीएच है वो सदा एल्कलाइन होना चाहिए. हमारे ब्लड की एल्कलिनिटी, हमारे ब्लड का पीएच 7.4 है विच इज स्लाइटली एल्कलाइन. तो जब हम दूध पीते हैं तो हमारे शरीर का सिस्टम एसिडिक हो जाता है, जिसको एल्कलाइन करने के लिए द बॉडी टेक्स कैल्शियम, उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए. एंड द मोर वी ड्रिंक द मिल्क द मोर कैल्शियम, दिस इज द हाइएस्ट काइंड ऑफ कैल्शियम लीचिंग फ्रॉम द बोन्स विच लीड्स टू द डिजेनरेटिव डिजीजेस ऑफ द बोन. सो और इसके विपरीत जैसे वियतनाम है या थाईलैंड है, वहां दूध की कंजम्पशन ज्यादा नहीं है तो वहां लोगों को कोई हड्डियों की प्रॉब्लम नहीं होती. तो इसीलिए हमें दूसरे एनिमल का मिल्क पीने की जरूरत नहीं है. किस तरह का मिल्क पीना है ये आगे लेक्चर का विषय है, वो डिटेल में मैं डिस्कस करूंगी. अगला जो विषय हमें लेना है, हमें पल्सेस, दालें. हमारा विकास 25 साल तक हो जाता है तो 30 साल के बाद हमें दालों का प्रयोग कम कर देना चाहिए और 50 के बाद तो हमें बिल्कुल ही बंद कर देना चाहिए. क्योंकि हमारे को शरीर में ग्रोथ की जरूरत नहीं है, उस टाइम सिर्फ मेंटेनेंस की है और उस टाइम हमारी जो जरूर शरीर की जरूरतें हैं वो हम नेचुरल प्लांट बेस्ड और चीजों से हम कर सकते हैं. अब चलते हैं हम सप्लीमेंट्स पर. सप्लीमेंट्स, लोग डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर कहते हैं आपको कैल्शियम की कमी, आप सप्लीमेंट्स लीजिए, विटामिन्स लीजिए, और हम वो खाकर ये सोचते हैं कि हमने बहुत अच्छा काम किया. बट अब लेटेस्ट रिसर्च ये बताती है कि जो विटामिन्स और मिनरल्स हमें प्रकृति से मिलते हैं और अगर हम उसे भरपूर मात्रा में खाते हैं तो हमारे शरीर के जितने भी डेफिशिएंसीज हैं वो हो नहीं पाती, क्योंकि वो पर्याप्त मात्रा में हमें मिल जाते हैं, हमें प्रकृति ने बनाया है. और जो फल फूल सब्जियां हैं उसे प्रकृति ने बनाया है. तो हम जब उन फलों को सब्जियों को खाते हैं, दे आर जस्ट लाइक अ लॉक एंड की. हमें कितनी मात्रा में आयोडीन चाहिए, कैल्शियम चाहिए, और वो हमारी बॉडी उस डिफरेंट फ्रूट्स और वेजिटेबल से पर्याप्त मात्रा में ग्रहण कर लेता है. इसके विपरीत अगर हम सिंथेटिक सप्लीमेंट्स लेते हैं तो वो आपको ये भी पता होगा कि एक विटामिन मिनरल जो है आइसोलेशन में नहीं काम करता. जैसे कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन के लिए फॉस्फोरस, विटामिन डी चाहिए. अब आपने फॉर एग्जाम्पल कोई एक डेफिशिएंसी, आपको डॉक्टर ने कही विटामिन सी हो गई आप डेफिशिएंसी, आपने एक विटामिन आपने खाना शुरू कर दिया, उससे दूसरे जो शरीर के केमिकल्स विटामिन है, फॉर एग्जाम्पल कॉपर का जो बहुतायत है वो उसका मात्रा बढ़ जाएगी, विच विल लीड टू द आयरन एब्जॉर्प्शन का मैल एब्जॉर्प्शन हो जाएगा. बी ग्रुप के विटामिन है वो प्रॉपर तरह से एसिमिलेट नहीं हो पाएंगे. अ विशियस सर्कल, अ डिसबैलेंस विल बी क्रिएटेड इन द बायोकेमिकल स्ट्रक्चर जो बॉडी हमारी निरंतर रिस्टोर करती रहती है. एक और जरूरी बात,
जो हम प्राकृतिक भोजन खाते हैं उसमें से जो हमें विटामिन्स और मिनरल मिलते हैं वो एक छतरी की तरह फ्लेक्सिबल होते हैं। जैसे छतरी को हम स्क्वीज कर सकते हैं और फिर खोल सकते हैं, ये प्राकृतिक जो भोजन में विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं उनके अंदर ये स्क्वीज करने की प्रॉपर्टी होती है। वो सेल के अंदर जाते समय स्क्वीज कर जाते हैं और फिर वहां जाके फैल जाते हैं। जबकि जो सिंथेटिक विटामिन्स और मिनरल्स हम लेते हैं उसमें ये कैपेबिलिटी नहीं होती, एंड दे स्ट्रगल टू गेट इनसाइड द सेल, एंड दिस वे द सेल इज डैमेज्ड एंड रादर क्रिएटिंग अ बेनिफिट दे क्रिएट अ लॉट ऑफ ट्रबल फॉर द एंटायर सिस्टम एंड फॉर द एंटायर बायोकेमिस्ट्री ऑफ द बॉडी। अब इसके बाद करना क्या है, हमें 50% रॉ वेजिटेबल्स हमें जो है अपनी डाइट में, वेजिटेबल फ्रूट्स, बिकॉज जितने भी ये रॉ हम जो वनस्पति जगत से चीजें खाते हैं उसमें एक सबसे बड़ी जो प्रॉपर्टी होती है नाइट्रिक ऑक्साइड बनाने की। जैसे हम कार खरीदते हैं उसमें एक्स्ट्रा स्टेपनी होती है ताकि हमारे सफर में बाधा नहीं आए, उसी तरह से हमारे शरीर को भगवान ने बहुत सारी कोलेट्रल आर्टरीज से फिट किया है, और वो कोलेट्रल आर्टरीज हमारे जिसे कहते हैं इमरजेंसी के टाइम पे वो ओपन हो होती है। अब आपने देखा होगा कई लोग हैं जिनका डॉक्टर डिक्लेयर करते हैं 100% उनकी आर्टरीज ब्लॉकेज है, बट उसके बाद भी वो अपना रहन सहन खान पान सुधार के वो वर्षों जीवित रहते हैं। कैसे? क्योंकि उनके कोलेट्रल आर्टरीज ओपन हो गई, तो जहां से जिस आर्टरी को ब्लॉकेज था उससे अलग से कुदरत ने जो हमें स्पेयर में आर्टरीज दी हुई हैं उसके थ्रू हृदय को जो न्यूट्रिएंट्स और ब्लड सप्लाई हुई थी वो अनहेम्पर्ड जाता रहा और व्यक्ति की मृत्यु नहीं हुई। लेकिन इन कोलेट्रल आर्टरीज को खोलने के लिए एक टूल की आवश्यकता है जो है नाइट्रिक ऑक्साइड। ये नाइट्रिक ऑक्साइड हमें इन सब रॉ जो हम डाइट खाते हैं, वेजिटेबल्स है, फ्रूट्स है, सो ड्राई फ्रूट्स है, जितना प्राकृतिक आहार है उसमें हमें ये नाइट्रिक ऑक्साइड मिलता है जो कि हमारी कोलेट्रल आर्टरीज को ओपन करने में मदद करता है। अब इसके बाद अगला विषय हम लेंगे कि जो प्राकृतिक भोजन आपको बार बार मिलेगा, मैं अपनी डाइट में ये बोलती हूँ कि कच्चे फल ज्यादा से ज्यादा खाइए, कच्ची सब्जियां ज्यादा से ज्यादा खाइए, क्योंकि दे आर फुल ऑफ एंजाइम्स। अब एंजाइम्स क्या है? एंजाइम्स आर वेरी स्मॉल एंड माइन्यूट। एक सेल जो होता है वो 1 बिलियंथ ऑफ अ वाटर ड्रॉप होता है साइज का, और एक सेल में 3,000 एंजाइम्स होते हैं, एंड दीज एंजाइम्स आर मैग्नेटिक कॉस्मिक एनर्जी लाइक इलेक्ट्रिसिटी। ये एक्टिवेट करते हैं एक सेल से एक सेल की एक एक गतिविधि को क्रियान्वित करने के लिए, चाहे वो छोटे से छोटा फंक्शन है, एब्जॉर्प्शन है, डाइजेशन है। पूरे बॉडी में जब तक एंजाइम्स नहीं होंगे तो कोई भी केमिकल रिएक्शन, फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी संभव ही नहीं है। हम चाहे कितना पौष्टिक मिनरल्स विटामिन्स खा लें लेकिन उनको अवशोषित करने के लिए जब तक एंजाइम्स नहीं होंगे तब तक हमें वो विटामिन्स और मिनरल शरीर एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा, उसका कोई हमें फायदा नहीं होगा। एंजाइम्स भरपूर प्राकृतिक भोजन में है और ये इनका जो गुण है वो और ज्यादा बढ़ जाता है जब हम स्प्राउट्स करते हैं। अब समय हो रहा है और मैं आगे वार्ता ना को विराम दे के, इस समय कोरोना कोविड का जो महामारी चल रही है उसके लिए मैं कुछ एक सुझाव देना चाहूंगी। जैसे ही वायरस हमारे शरीर में प्रवेश करता है तो हमारा बॉडी का टेम्परेचर राइज होता है, तो ये टेम्परेचर रेज होता है हमारे अंदर कोरोना या कोई वायरस के आने के 2-3 दिन बाद। लेकिन यदि आपको कोई भी गले में थोड़ी सी इचिंग है, बॉडी एक है और थकावट महसूस हो रही हेडेक हो रहा है, आपको लग रहा है कि शायद मेरे अंदर कुछ इन्फेक्शन तो नहीं आ गया, तो तुरंत आपको क्या करना है, आपको गर्म पानी
भर के रख लेना है, इतना गर्म होना चाहिए फ्लास्क वगैरह में जो टॉलरेबल हो आपके गले के लिए। आधा आधा ग्लास हर 15 मिनट में आपको वो पीना है, और जब आपका उसको लगातार पीने से आपको पसीना आएगा, इसका मतलब है आपके बॉडी का टेम्परेचर 1 डिग्री राइज हो गया है। इस टेम्परेचर जब बढ़ जाने के बाद उस स्थिति में आपके शरीर में जो वायरस है किसी भी प्रकार का, वो रेप्लिकेट नहीं कर पाएगा, मल्टीप्लाई नहीं कर पाएगा और डिस्ट्रॉय हो जाएगा। आपके शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए, इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए आपको 4 बातों का ध्यान रखना है। एक तो जैसे ही आपके शरीर में कोई इन्फेक्शन आता है तो उसके आप टेस्ट तो बाद में कराएंगे, क्योंकि 8-10 दिन बाद इनक्यूबेशन पीरियड के बाद तब जाके जो टेस्ट है वो पॉजिटिव आता है, और तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। आपको तुरंत रियलाइज हुआ कि तबीयत सही नहीं है, आपको 4 बातों का किसका पालन करना है, पानी तो आपको लगातार पीना ही है। आपके अंदर जो शरीर में एंटीबॉडीज बनती है वो बनती है एमिनो एसिड से, तो उसके लिए आपको स्प्राउट्स खाने चाहिए ताकि आपके शरीर में भरपूर एंटीबॉडीज इन्फेक्शन लड़ने के लिए, इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करने के लिए बने। दूसरी बात आयरन, आपका इम्यूनिटी सिस्टम में सबसे ज्यादा योगदान, ये कहा भी गया है एन एप्पल अ डे कीप्स द डॉक्टर अवे, क्योंकि इट इज रिच विद आयरन। आयरन आपको मिलेगा ब्लैक रेजिन से, मुनक्के से, ब्लैक डेट से, ये ब्लैक कलर दर्शाता है, इट इज फुल ऑफ आयरन। देन विटामिन सी 0.02% ऑफ द ग्राम ऑफ द सॉरी विटामिन सी आपको डेली इंटेक करना है, वो आपको चाहे 2 नींबू से मिल जाए, 4 बड़े टमाटर से मिल जाए, या आपको आंवला है, और या फिर आप 3-4 प्रकार के वेजिटेबल सैलेड वगैरह भी खाते हैं या फल नेचुरल खाते हैं तो उससे भी आपको मिल जाता है। और इसके बाद जो चौथी चीज है जिंक। जिंक जो है आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आपको मिलेगा पपीता के बीज से और तरबूज के बीज से। तो आपको क्या करना है, स्प्राउट्स खाने हैं। पहले सबसे बात तो गर्म पानी निरंतर पीते रहना है। दूसरी बात स्प्राउट्स, जो कि आपके एंटीबॉडीज बनाने में मदद करेगा। आयरन रिच फूड, विटामिन सी युक्त फूड, चाहे वो आपको अमरूद से मिल सकता है, आपको बहुत सारे वेजिटेबल्स और जैसे मैंने बताया आंवले से मिलेगा, संतरा वगैरह सिट्रस फ्रूट से मिलेगा। और चौथी बात आपके क्या कहते हैं, आयरन, विटामिन सी, और चौथी चीज आपकी जिंक। तो इन चीजों को आपको जो है इंक्लूड करना है अपनी डाइट में, तो आपकी इम्यूनिटी इतनी स्ट्रांग हो जाएगी कि आपको कोई भी वायरस आपको नहीं हरा पाएगा, या आपके अंदर जैसे कोई प्रवेश कर भी जाता है तो आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता उसे भगा देगी और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इसी के साथ मैं अपने लेक्चर को विराम देती हूँ।